आपको पता है एक आंटी क्या कह रही थी? कह रही आपके बच्चे इतने सुंदर कैसे हैं, हमें तो ये बात ही नहीं समझ आ रही, हमारे को सुंदर बच्चा नहीं मिला। मैंने फिर उनको बता दिया कि जब गॉड नूने बच्चे बना रहे थे ना बिल्कुल पारे पारे, तो मैं गई फटाफट जाके लाइन में लग गई और सबकी मम्मी सो रही थी, जबकि मम्मू नीनू कर ली थी। कुप मैचू की मम्मा लाइन में लग गई कि सुंदर बच्चे बन रहे हैं, सबसे पहले मुझे दे दो।